बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम अलैकुम मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स मैं हूँ वलीद रजा और आपको वेलकम करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल आलिव किचन में जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स सर्दियों की छुट्टियां हैं और हर घर में बच्चे होते हैं या तो मेहमान आए होते हैं और उनकी जिद होती है समटाइम्स की हमें पिज्जा खाना है और बिल्कुल झटपट खाना है ऐसे में अगर हम डो बनाएंगे तो डो बनाते हुए उसको राइस होते हुए कम से कम पैंतीस से चालीस मिनट लाजमी लग जाते हैं तो फिर आइए चलते हैं और आपके साथ बच्चों की जिद पूरी करने वाली एक ऐसी झटपट पिज्जे की रेसिपी शेयर करते हैं कि जिसमें हमें किसी भी किस्म की डो की जरूरत नहीं पड़ेगी चलते हैं और बिना डो के पिज्जा बनाना शुरू करते हैं तो यहाँ पे बिना डो के पिज्जा बनाने के लिए मैंने ये एक पिज्जा ट्रे ले ली है या ओवन ट्रे ले ली है और इसमें मैंने बटर पेपर लगा दिए हैं तो यहाँ पे इस ट्रे में मैंने अरेंज कर देने हैं ब्रेड के स्लाइसिस ब्रेड के पीसीज क्योंकि मैं आप लोगों को वो झटपट पिज्जा बताऊंगा कि आपके घर में ये सारी चीजें मौजूद होती हैं तो इसीलिए मैं ब्रेड के साथ पिज्जा बनाऊंगा और बिलीव मी बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और बहुत ही मजे का बनेगा तो यहाँ पे हमने ये सारी ट्रे में ब्रेड स्लाइसिस अरेंज कर लेने हैं तो ब्रेड स्लाइसिस को अरेंज कर लेने के बाद अभी हमने इसके ऊपर लगा देनी है पिज्जा सॉस और ये भी थोड़ी देर पहले ही मैंने शॉप के लिए बनाई थी पिज्ज़ा सॉस तो मैं वही यूज कर रहा हूँ लेकिन अगर आप झटपट पिज्जा बना रहे हैं और आपके पास पिज्ज़ा सॉस नहीं है तो आप सिंपल टोमेटो कैचअप का या चिली कैचअप का इस्तेमाल भी कर सकते हैं तो यहाँ पे हमने तमाम ब्रेड स्लाइसी के ऊपर अच्छी तरह से पिज्ज़ा सॉस लगा ली है और अभी हम इसके ऊपर डालेंगे कद्दूकश की हुई चीज़ तो ये मेरे पास मोजरेला और चैडर मिक्स चीज़ है ये मैं इसके ऊपर डाल दूंगा हसबे जरूरत जितनी आपको पसंद है उतनी ही आप शामिल कर सकते हैं तो यहां पे चीज शामिल करने के बाद अभी हम इसके ऊपर डालेंगे कुक किया हुआ चिकन तो ये मेरे पास थोड़ा सा चिकन पड़ा हुआ था तो मैं उसी का इस्तेमाल कर रहा हूँ आपके पास घर में जो सा चिकन भी पड़ा हुआ है या चिकन का सालन पड़ा हुआ है तो उसमें से चिकन निकाल के उसके पीसिस करके भी आप इसमें डाल सकते हैं लेकिन अगर आपके पास चिकन नहीं है या आप चिकन शामिल नहीं करना चाहते तो आप सिंपल वेजिटेबल का इस्तेमाल करके भी पिज्जा बना सकते हैं और ये देखिए चिकन हमने अच्छी तरह से पिज्जा के ऊपर डाल दिया है और अभी हम इसके ऊपर दोबारा से डालेंगे कद्दूकश की हुई चैडर और मोजरेला चीज तो अगेन वही बात जितनी आपको पसंद है जितनी आपकी तोफीक है उतनी हसब जरूरत आप इसके ऊपर चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं और चीज़ शामिल करने के बाद अभी हम टॉपिंग करेंगे वेजिटेबल्स की तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने इसके ऊपर छोटी छोटी कट की हुई शिमला मिर्ची डाल देनी है और ये थोड़े से मेरे पास स्वीट कॉर्न पड़े हुए थे ये हमने इसके ऊपर डाल देने हैं और इसके बाद हम इसके ऊपर डालेंगे क्यूब में कट किए हुए प्याज तो इसके अलावा जोन सी वेजिटेबल आपको पसंद है जो सी टॉपिंग आपको पसंद है आप अपनी मर्जी की टॉपिंग कर सकते हैं तो मेरे पास जो चीजें घर में पड़ी हुई थी मैं उन्हीं का इस्तेमाल कर रहा हूं और यहाँ पे इसके साथ ही हमने इसके ऊपर थोड़े से ऑलिव्स यानी कि जैतून भी डाल देने हैं और यहाँ पे जैतून डाल के हम इसको बेक करेंगे तो मैं यहाँ पे इसको 250 डिग्री सेंटीग्रेड पे 10 मिनट के लिए बेक करूंगा ताकि इसके ऊपर खूबसूरत सा गोल्डन सा कलर आ जाए आप अपने ओवन की रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसको बेक कर लीजिएगा तो मिलते हैं फिर आपसे दस मिनट के बाद तो अलहमदल्लाहमदल अल्हमदल्ला हमारा बहुत ही झटपट सा मज़ेदार सा पिज़्ज़ा बिना डो के बन के बिल्कुल रेडी है और अलहमद माशाल्लाह इसकी लुक देखें जब आप ये बच्चों को देंगे तो बच्चे बिलीव नहीं करेंगे कि इतनी जल्दी झटपट सिर्फ पाँच मिनट में ये पिज़्ज़ा बन गया है वो भी बिना किसी डो के तो ये देखे यहाँ पे हमारा ज़बरदस्त सा पिज्जा बन के रेडी है और अभी आपको मैं चेक करवाता हूँ कि कितना सॉफ्ट हमारा पिज़्ज़ा बिल्कुल बन के रेडी हुआ है और ये देखिए यहाँ पे हमारी जो ब्रेड है वो कितनी सॉफ्ट है बिल्कुल भी हार्ड नहीं हुई लेकिन अगर आप इसको क्रंची करना चाहते हैं तो आप ऊपर और नीचे के दोनों रॉड ऑन कीजिएगा मैंने सिर्फ़ इसको ऊपर के रॉड ऑन करके पिज़्ज़ा बेक किया है तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी आज की ये पिज़्ज़े की रेसिपी यकीनन पसंद आई होगी अगर आपको ये पिज़्ज़ा पसंद आता है इसको लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा इसके साथ ही अलिफ किचन से वलीद रजा को इजाजत दीजिए अल्लाह हाफिज़